अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? आज हम आए हुए हैं एक ऐसी की कंप्लेंट के लिए। ये ऐसे चल तो रहा है लेकिन कूलिंग नहीं कर रहा। हमने आके इसको देखा है, इसका आउटडोर वगैरह चेक किया है, आउटडोर भी चल रहा है और इसकी गैस वगैरह चेक किया है, गैस भी पूरी है। ये देखें, गैस भी पूरी है। ये डिस्चार्ज पे भी ठंडा हो रहा है, रिटर्न भी सही है। लेकिन ये जो कह रहे हैं ना दफ्तर वाले, वो कह रहे हैं कूलिंग नहीं आ रही। बाकी ये पिछले महीने सर्विस करके लगाया था। बाकी यहाँ से तो ऊपर से आउटडोर का कोई इशू नहीं है, बाकी नीचे जाके चेक करते हैं कि कूलिंग नहीं कर रहा या क्या इशू है। बाकी आपको बताते हैं। ओके।